हेलो दोस्तों, ये पोको X3 का मोबाइल है। इस मोबाइल का प्रॉब्लम है, दिखाते हैं आप लोग को कि इसमें कैमरा, बैक कैमरा तो आ रहा है पर फ्रंट कैमरा नहीं आ रहा है। और एक प्रॉब्लम है इसमें साउंड का, दिखाते हैं आपको, कुछ भी साउंड नहीं आ रहा है। और मॉडल आपको दिखाते हैं, इसका मॉडल नंबर पोको X3 है। चलिए इसे बनाते हैं और आप लोग को दिखाते हैं कि कैसे इसका प्रॉब्लम सॉल्व होता है। अगर आप मेरे वीडियो में नए हैं तो सब्सक्राइब और बेल आइकन दबा दें, ताकि इस तरह का कोई भी वीडियो अपलोड हो तो आप लोगों तक नोटिफिकेशन मिलता रहे। सबसे पहले इसको खोल लेते हैं और देखते हैं कि क्या प्रॉब्लम है इसमें। ये मॉडल में इस तरह का जब भी कोई प्रॉब्लम आता है तो CPU ही से प्रॉब्लम रहता है, क्योंकि X3 Pro, पोको X2, ये सारा में जितना जो मतलब आ रहा है अभी का प्रॉब्लम है, सारा में CPU ही प्रॉब्लम आ रहा है। बहुत कम ही ऐसा है कि कोई IC शॉर्ट हो गया या कुछ हुआ तो उसके वजह से होता है। इसे अच्छे से खोल लेते हैं और उसके बाद देखते हैं कि इसमें कुछ काम किया गया है या नहीं। सारा कुछ खोल लेना है, कैमरा वगैरह ये सब। फिर पूरा खोल लिए हैं। ये सारा खोलने के बाद ये बोर्ड है इसका, आप देख सकते हैं। ये इसमें इसको खोलते हैं और दिखाते हैं आप लोगों को कि इसमें कुछ काम किया गया या नहीं। देख सकते हैं इसमें कोई काम नहीं किया गया है, पूरा बिल्कुल ही फ्रेश है। जो है आप लोगों को थोड़ा सा निकाल लेना। देख सकते हैं पूरा फ्रेश है, बिल्कुल ही कोई काम नहीं किया गया। इसको, इसका जो ग्लू है इसे कट करना होगा और इसे निकालने का सबसे सेफ तरीका आप लोग को दिखाते हैं कि कैसे ये निकलेगा। इसका जो CPU है, सबसे पहले जिसका चारों साइड ग्लू होता है उस ग्लू को पूरा कट करना होगा। ये वाला पूरा कट करना होगा, तब जाके ये होगा। बहुत ही आराम से इसका ग्लू कट करना होगा, बहुत ही आराम से, एकदम सेफ तरीके से, एकदम कोई दिक्कत नहीं आएगा। ये ज़्यादातर जो ग्लू होता है पोको X3 Pro, बहुत ही हल्का ग्लू होता है, ये आराम से कट जाता है। ज़्यादा प्रॉब्लम आता है आपका वीवो में, वीवो का ग्लू बहुत हार्ड होता है, इसे कट करने में ज़्यादा दिक्कत होता है। फिर एक ग्लू है इसका सारा बहुत ही आराम से इसका ग्लू कट हो रहा है, देख सकते हैं आप। कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है ग्लू कट करने में ज़्यादा। आप भी बहुत आसानी से ग्लू कट कर सकते हैं। जब भी ग्लू कटिंग करें तो आप लोग ध्यान रखें कि आसपास वाली रजिस्टर है उसमें कोई प्रॉब्लम ना हो, ना उससे डिस्कनेक्ट हो जाए लाइन आपका। देख सकते हैं मेरा ग्लू कट हो गया। ग्लू कट होने के बाद सारा ग्लू जो है, ग्लू कट हो गया, ब्लर जो हो जाता है ना, दो फोकस हो जाएगा उसमें, समझे। आपको 1 मिनट तक इस पर प्री हीट देना है इस तरह से, ताकि आपका जो अंदर के जो बॉल है वो थोड़ा मेल्ट हो जाए। और उसके बाद हल्का सा फ्लक्स सब साइड लगा देना।
फ्लक्स देने से क्या है कि जल्दी मेल्ट हो जाएगा। अब देख सकते हैं मैंने फ्लक्स दे दिया चारों साइड। अब इसको आराम से चारों साइड हीट दे ताकि मेरा जो सीपीयू है वो मेल्ट हो जाए और आपका सीपीयू बहुत ही आसानी से निकल जाए। देख रहे हैं हम किस तरह से दे रहे हैं हीट इसमें। आपको भी उसी तरह से इसमें हल्के हल्के हाथ से हीट देना है। अगर मेरे वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। इसी तरह का वीडियो आप लोगों तक मैं पहुंचाता रहूँगा। कोई भी प्रॉब्लम आएगा तो उसका मैं वीडियो आप लोगों को बनाकर ज़रूर दिखाऊंगा। ये मेरा सीपीयू जो है मेल्ट होने लग गया। अब इसे हल्का सा ट्यूज़र से या आपके पास जिस स्क्रैप से कर रहे हैं उससे हल्का हल्का करके इसे उठाने का कोशिश करें। कोई प्रॉब्लम नहीं होगा इसे ये करने में। देखिए ये मेरा सीपीयू कितना आसानी से निकल गया। ये एकदम आसानी से निकल गया। कोई भी प्रिंट इसका डैमेज नहीं हुआ है। सब ट्रैक ओके है, कोई भी इसका ये डैमेज नहीं हुआ है। चलिए अब इसको जो है साफ करते हैं थोड़ा। सबसे पहले सीपीयू का आप रखिए अलग से और इसमें फ्लक्स लगाकर इसे साफ करना है। बहुत ही आराम से और अच्छे से साफ करना होगा ताकि आपको प्रॉब्लम ना आए। देखिए इस तरह से साफ कर रहा हूँ, इस तरह से आप भी साफ कर लें। ये मेरा काफ़ी आसानी से ये साफ हो रहा है। अब देख सकते हैं अगर आपको लगे कि ये आपका ये चिपक जा रहा है, जो आगा होता है आप एक काम करें, ये हल्का सा हीट आप इस तरह से अगर आप करेंगे तो क्या होगा कि आपका ये जो आगा है वापस नहीं आएगी, बल्कि सारा सारा अच्छा से निकल जाएगा। अब देख सकते हैं बहुत ही आराम से जैसे निकाल रहा हूँ जो आगा है इसका काफ़ी अच्छे से और इसमें भी काम कर रहा है। तो आप लोग भी अगर इस तरह से करेंगे आपका भी जो आराम से निकल जाएगा। इसे छोटे की मदद से इसको साफ करते हैं। इस तरह से आप लोग पूरे से क्लियर कर लें। कितना आराम से देख सकते हैं ये साफ हो रहा है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा, आराम से साफ हो जाएगा। और इसको जितना अच्छा से आप साफ करेंगे उतना ही आप लोगों का अच्छा काम होगा। यदि अगर साफ नहीं होगा पूरा अच्छे से तो आप सीपीयू 10 बार भी बैठा लेंगे तब भी वर्क नहीं होगा। ये मेरा पूरा अच्छे से साफ हो गया। अब आगे बढ़ेंगे और इसको थोड़ा सा साफ कर लेते हैं और आपको दिखाते हैं। देख सकते हैं गाइस ये जो है कितना अच्छे से ये साफ हो गया, अच्छे से साफ हो गया। इसको जो है एक बार और साफ कर लेते हैं ताकि जो अगर कुछ भी ये रहेगा तो पूरा निकल जाएगा। एक बार से साफ करते हैं। अगर आपको लगे कि अगर नहीं साफ हो रहा, अच्छा साफ कर तो आप एक तरीका है इसे इस तरह का अगर आप पकड़ पाए, जैसे मैं इसको पकड़ हीट देगा जिस तरह से मैं दे रहा हूँ, देख सकते हैं इस तरह से आप अगर करेंगे तो आपका भी जो है पूरा अच्छे से साफ हो जाएगा। जिस तरह से मैं कर रहा हूँ उस तरह से अगर आप लोग भी करेंगे तो पूरा अच्छे से साफ हो जाएगा। पूरा अच्छे से साफ हो गया। इसे साफ करके आपको दिखाते हैं। तो ये साफ हो गया, आप देख सकते हैं पूरा अच्छे से साफ हो गया, क्लियरली पूरा साफ हो गया। ये जो है इसका सीपीयू साफ करते हैं और आपको दिखाते हैं कि किस तरह से सीपीयू साफ किया जाता है। इसे साइड कर देते हैं। अब इसका सीपीयू है, ये सीपीयू इसका इस तरह से साफ होगा। चलिए सीपीयू आपको दिखाते हैं। अब सीपीयू बड़ा आसानी से साफ हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। सबसे पहले आपको इसमें फ्लक्स इसे लगा देना है। फ्लक्स देने के बाद आप आयरन की मदद से इसका ग्लू जो है आसानी से कट कर सकते हैं। कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा इसका ग्लू कट करने में। देखिए मैं किस तरह से इसका आयरन की मदद से इसका ग्लू कट कर रहा हूँ। आप भी अगर इस तरह से करेंगे तो हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। आयरन से बहुत ही आसानी से ग्लू कट हो जाता है, आपको कोई भी परेशानी नहीं आएंगे। देख सकते हैं गाइस किस तरह से मैं इसका ग्लू साफ कर रहा हूँ। आप भी बहुत ही आसानी से इसका ग्लू साफ कर सकते हैं। इस तरह से मतलब हल्का हल्का आपको भी कोई इसमें प्रेशर नहीं देना। प्रेशर देने से क्या होगा कि आपका जो सीपीयू है वो डैमेज हो जाएगा। ये देख सकते हैं कितना आसानी से इसका जो ग्लू है सारा क्लियर हो गया है।
अब जो है इसका थोड़ा सा और ये देगा फ्लक्स, देख सकते हैं मैकेनिक का फ्लक्स है। देने के बाद एक बार इस शोल्डर विक से इसे पूरा अच्छे से क्लीन कर ले। जिस तरह से हम दिखा रहे हैं आपको, आप लोग भी अगर इस तरह से करेंगे तो आपका 100% आपका भी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा और आपका हाथ भी बैठ जाएगा। जिस तरह से मैं बता रहा हूँ उस तरह से अगर आप करेंगे तो अच्छे से क्लीन होगी। मेरा सीपीयू पूरा क्लीन हो गया। अब इसको रिबॉलिंग करते हैं। सीपीयू प्लेट निकालना होगा। इसका रिबॉलिंग प्लेट है। मेरा पीपीडी है 183 का आपको पीपीडी लेना होगा। थोड़ा सा ऐसे पीपीडी निकाल लिया। इस इसका आपका प्लेट है बहुत ही आराम से आप पूरा बराबर से आपको ये बैठाना होगा। इस तरह से, जिस तरह से मैं बैठा रहा हूँ इस तरह से। उसके बाद ये जो पीपीडी है इसमें हल्का सा देगा और हाथ से इस तरह से आपको चारों साइड लगाना है। जिस तरह से मैं दे रहा हूँ आप भी बिल्कुल उस तरह से करें तो आपका भी काम जो है पूरा अच्छे से हो जाएगा। पूरा करने के बाद इसे एक बार इस तरह से पोंछ लें। बहुत ही आराम से आपको वन साइड से जिस तरह से मैं दिखा रहा हूँ इस तरह से आप अगर वन साइड से करेंगे हिट देंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। बिल्कुल जैसे मैं दिखा रहा हूँ उस तरह से आप लोग वन साइड से हिट दें इस तरह से, तो आपका जो है बॉल प्रॉपर बनेगा। ये जो मेरा बॉल है बनना स्टार्ट हो गया है, आप देख सकते हैं। ये पूरा होने के बाद आपको कुछ नहीं हल्का सा ये फ्लक्स लगा देना है ताकि जो मेरा बॉल है वो प्रॉपर इसमें लग जाए। आपका जो बॉल है वो प्रॉपर सारा जगह लग जाएगा। उसके बाद हल्का सा हीट दें ताकि आपका जो बॉल है वो सब बढ़िया से वन बाय वन बैठ जाए। यहाँ एक बॉल यहाँ मिस है, ये यहाँ पे नहीं लगा है, चलिए मैं इसे लगा देता हूँ। इस तरह से बॉल है जो बढ़िया है, इसलिए मैं
हल्का सा फ्लक्स यूज़ करते हैं ताकि जो बॉल मिस था वो भी बॉल हो गया। अगर आप अच्छे से बॉल बनाना चाहते हैं तो मैं जिस तरह से आप लोगों को दिखा रहा हूँ उस तरह से आप लोग करेंगे तो आपका भी बॉल प्रॉपर बनेगा। देखिए मैं इसे अब साफ कर लेता हूँ। देख सकते हैं मेरा बॉल पूरा कंप्लीट बन गया है, लेकिन इसको एक बार और अच्छे से कट करके बनाना है। इसको एक बार ब्लेड से कट कर लेना आपका पूरा जो बॉल। अगर आपका कोई बड़ा छोटा रहेगा तो वो क्या होगा कि आपका बॉल प्रॉपर शेप में आ जाएगा। तो इसे जो है ब्लेड से इसे कट कर लेना इस तरह से, जिस तरह से मैं दिखा रहा हूँ उस तरह से आप लोग को भी कट लगा देना है। इस तरह से कट लगाने के बाद आप लोगों को एक बार और पीपीटी जो हल्का सा साइड में जो आपका है हल्का सा लगाकर और आपको हाथ से इस तरह से पूरा फैला देना है ताकि आपका जो जो छोटा बड़ा बॉल है वो प्रॉपर लग जाए। तो एक बार और इसे रिपीट कर लेते हैं प्रॉपर। आपको घबराना बिल्कुल भी नहीं है कि मेरा बॉल नहीं बन रहा है। घबराने से नहीं होगा, ये थोड़ा हीट होगा प्रॉपर एकदम अच्छे से तो आपका बॉल जो है वो बनना स्टार्ट हो जाएगा। क्योंकि 183 डिग्री का ये है, जब तक वो हीट प्रॉपर नहीं होगा तब तक बॉल बनना स्टार्ट नहीं होगा। देख सकते हैं बॉल बनना स्टार्ट हो गया। और इस तरह से अगर जब बनना स्टार्ट हो जाए तो हल्का सा आपको फ्लक्स लगा देना है इसमें ताकि आपको जो बॉल है वो प्रॉपर अच्छे से बन जाएगा। देख सकते हैं मैं किस तरह से इसमें फ्लक्स का यूज़ कर रहा हूँ। कोई प्रॉब्लम नहीं होगा आपको बॉल बनाने में, प्रॉपर आपका बॉल 100% बन जाएगा। कोई भी आपको दिक्कत नहीं आएगा इसमें। जिस तरह से मैं आपको दिखा रहा हूँ उस तरह से आप लोग एकदम आराम से सावधान से आप लोग भी बनाएं तो आपका भी जो बॉल है वो प्रॉपर 100% बनेगा। आपको ज़रूरी नहीं है कि सीपीयू का काम करने के लिए अलग से कोई मशीन आपको लेना पड़ेगा। ये एसएमडी बढ़िया वाला मैं जो लिया हूँ वो आप लोगों को मशीन दिखा रहा हूँ कि मेरा बहुत पुराना एसएमडी मशीन है। आप देख सकते हैं, यहाँ एक बार दिखा दो। मैं इस मशीन से ही काम करता हूँ, क्विक का 850 है। देख सकते हैं मैं इसी मशीन से ही काम करता हूँ। ज़रूरी नहीं है कि आपको अच्छा मशीन लेना होगा, आपका जो मशीन है वही उसी मशीन से ही प्रॉपर काम करेगा। आपका बस हैंड स्किल थोड़ा बढ़िया होना चाहिए इसके लिए। चलिए स्टार्ट हल्का से इसमें पीपीटी देकर चारों तरफ अच्छे से ये कर ले। इसके बाद जो ये सीपीयू है इसे इस तरह से आप देख ले, इसके जो पॉइंट है वो किस साइड था
अब अपने हिसाब से ये मेरा CPU जो है एकदम प्रॉपर लगा दिया हूँ। एकदम हल्का हल्का सा हीट देना है आपको, साइड से थोड़ा हीट दे, ताकि ये जो CPU है अगर हल्का सा भी बैठ जाएगा तो उड़ेगा नहीं। बीच में डायरेक्टली देने से थोड़ा प्रॉब्लम होता है। मेरे अनुमान के हिसाब से हल्का सा साइड से देकर और उसके बाद बीच में लगाने से तो वो क्या रहेगा, प्रॉपर बैठेगा। देख सकते हैं थोड़ा सही हो गया। अब हल्का सा इसमें फ्लक्स देकर हल्का सा फ्लक्स दे दिए। अब इसका जो है मैं प्रॉपर हल्का हल्का हीट दे रहा हूँ। जिस तरह से मैं आप लोगों को बताया हूँ उस तरह से ही आप लोग भी एकदम हल्के हल्के हाथ से दे। वीडियो को पूरा देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें। जिस तरह से मैं दिखा रहा हूँ हल्का सा टीजर से हिलाकर देख लें कि आपका CPU अच्छे से बैठा है कि नहीं। मेरा CPU अच्छे से लग गया है। चलिए इसे थोड़ा ठंडा होने देते हैं और अब देखते हैं कि काम कर रहा है या नहीं। वीडियो आप लोग पूरा बढ़िया से देखें, बिल्कुल भी कट ना करें। जिस तरह से मैं बताया हूँ उस तरह से आप लोग एकदम आराम से काम करेंगे तो आपका भी काम सक्सेस होगा। चलिए इसे कैमरा लगाते हैं और देखते हैं कि ये मेरा काम किया या नहीं किया प्रॉपर। ये अभी बहुत ही गर्म है मेरा मदरबोर्ड, इस वजह से पकड़ने में थोड़ा सा गर्म लग रहा है। तो ये बैठा दिया। अब सारा कैमरा ऊपर से है, ऐसे बोर्ड में लगाते हैं पहले। अब जो कैमरा है इसका सारा कैमरा लगा देते हैं। जो कैमरा जिस जगह था आप भी उस जगह वो कैमरा लगा लें। चलिए अब देखते हैं ऑन होता है या नहीं। ये मोबाइल ऑन हो गया है। ये पूरा ऑन होता है या नहीं देखते हैं। इसे ऑन होने देते हैं। आप लोग को वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। ये देख सकते हैं साउंड मेरा जो था वो आना स्टार्ट हो गया है। मैं आपको सेटिंग से दिखा देता हूँ साउंड आ रहा है या नहीं। वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है। वीडियो में मैं कोई कट नहीं करूँगा ताकि आप लोग को लगे कि ये जो काम किया हूँ मैं उसमें कोई इधर उधर ना हुआ हो। चलिए मैं आप लोगों को पहले आपको साउंड सुना देता हूँ। इसका साउंड आ गया है। अब कैमरा जो मेरा नहीं काम कर रहा था, कैमरा आप देखते हैं काम कर रहा है या नहीं। ये देख सकते हैं गाइस, ये कैमरा आ गया। कैमरा जो है हिल रहा है, इस वजह से ऐसा है। देख सकते हैं। अब फ्रंट कैमरा जो है देखते आ रहा है या नहीं। देख सकते हैं गाइस, ये फ्रंट कैमरा भी आ गया है। बैक कैमरा भी चल रहा है। सब काम कर रहा है प्रॉपर, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब ओके है। जो मैंने लगाया वही मदरबोर्ड है, कोई चेंज नहीं किया गया है। ये आप देख सकते हैं जो मैंने मॉडल दिखाया था ओप्पो X3, सेम मॉडल वही है, इसमें कोई ये नहीं हुआ। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।